हाय फ्रेंड्स, हरिओम होम्योपैथिक में आप सबका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर प्रकाश दर्जी। फिर से एक बेहतरीन केस के साथ होम्योपैथिक के बारे में थोड़ा जानेंगे हम दोस्तों। होम्योपैथिक इतना एक्शन देती है, इतना क्विक रिस्पांस देती है कि आजकल सभी को होम्योपैथिक के बारे में ट्रस्ट आने लगा है। बहुत सारे पेशेंट होम्योपैथिक में बिलीव करने लगे हैं और अच्छे अच्छे डॉक्टर के अच्छे रिस्पांस देख के हम भी अच्छे से होम्योपैथिक प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ये केस से ड्राई कफ एंड अस्थमेटिक अटैक, पेशेंट 70 एज का था। उसको एक हफ्ते से क्रॉनिक कफ हो रहा था और इतना ज़्यादा कफ हो रहा था कि चलने फिरने में दिक्कत हो रही थी उसको, रूटीन उसका काम करने में दिक्कत हो रही थी उसको। रात के टाइम पे बहुत बढ़ जाता था और मॉर्निंग टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था। कफ का जो सिक्रेशन था वो एक्रिड था और वाटरी डिस्चार्ज टाइप ऑफ उसका सिक्रेशन था। इसके साथ पेशेंट को जब LSMC लेना के लिए पूछा गया, क्वेरी किया गया तो पेशेंट चिली पेशेंट मिला और उसकी पर्सनालिटी के बारे में थोड़ा पूछा गया। थर्स्टी पेशेंट मिला, डिज़ायर फॉर स्पाइसी मिला और उसकी स्लीप पोजीशन के बारे में पूछा गया तो लेफ़्ट साइड स्लीप उसको कंफर्टेबल मिली। तो इसके हिसाब से 2-3 मेडिसिन आती है, आर्सेनिक, कैलकेरिया, नक्सोमिका, सेपिया। तो इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हमने उसको पूछा गया, फर्दर क्वेरी पूछी गई तो उसको थोड़ा एक प्रोमिनेंट सिम्टम्स होता है माइंड का। तो उसको पूछा गया कि आपका स्वभाव कैसा है, तो पेशेंट ने बोला एंग्री। और वो पेशेंट वैसे एक्चुअली बॉम्बे साइड का था, इधर शिफ्ट हुआ था और पहले बांग्लादेश और बंगाली कहते हैं उसको, वहाँ पे रह के आया था। इसलिए उसका स्वभाव इतना ख़तरनाक था, इतना ज़्यादा था कि गुस्सा आ जाता था और कभी भी झगड़ा कर लेता था। तो इसके हिसाब से उसका प्रिस्क्रिप्शन किया गया नक्सोमिका 6 पोटेंसी। इसको QID डोज में दिया गया। इसके साथ जस्टिशिया क्यू करके आता है, उसको भी QID डोज में दिया गया। विदिन 3 डे उसका कफ, कोल्ड एंड अस्थमेटिक रिलीव हो गया। ऐसे 3 दिन में ठीक होना एलोपैथिक में भी इतना जल्दी क्विक रिस्पांस नहीं मिलता। तो कभी कभार हमारे पास जब पिक्यूलर सिम्टम्स मिल जाते हैं और अच्छे से हम प्रिस्क्रिप्शन करते हैं तो इसका रिस्पांस अच्छे से मिलता है दोस्तों। सो होम्योपैथिक विल क्योर एवरी केसेस, एवरी एक्यूट केसेस, होप फॉर होपलेस केसेस। थैंक्स।